Magical. It's been very, very special, and we're so happy that we got to share it with all of you. And yeah, I'm happy to see all of you. No, I mean, it obviously feels, it feels nice because it's a result of hard work. It's not something that has fallen in my lap. And I think aaj bachon ko bhi main ye bhi kehne wali hoon ki work hard, believe in your dreams, and have fun while you're at it. You know, life is not only about coming first or, being at the top, but it's about having fun and enjoying the process. Well, I think marriage itself is a beautiful celebration. So while the, I think the literal celebrations are done, at least from our end, but December anyway, I think is a very, very festive time. I mean, of course, as a newlywed, the celebration continues for a while. Thank you. Yes. I don't know. I don't think we've planned anything as of now. I think, of course, right now we're looking forward to his film release. Yes, I did. When I saw the trailer, I mean, of course, I loved the trailer and its signature, Rohit Shetty. And I've had the pleasure of working with Rohit Shetty and, creating one of my most memorable characters with him. But having said that, I think it's on its way to becoming a blockbuster. I think it has, success written all over it. So I think right now, we're just focused on his film releasing, and then we'll figure out honeymoon and birthday and all after that. And you're turning producer. You're turning producer also. Yes. A very sensitive film. Please put it super lightly. I think we'll talk about it when the time is right. I mean, of course, you know the film that I'm working on and who's directing it. We start working early next year. I think it's a story that needs to be told. It's a very, very important story. It's a true life incident.
and hopefully good things will come out of it. Thank you. स्ट्रॉन्ग कनेक्ट विद किड्स बट मुझे बहुत खुशी होती है जब बच्चे मुझे पसंद करते हैं बिकॉज किड्स आर योर मोस्ट लॉयल ऑडियंस और जब आप उनसे मिलते हो उनका प्यार इतना मतलब यू नो भरपूर है दे जस्ट गिव यू सो मच अनकंडीशनल लव दैट इट फील्स रियली रियली नाइस सो आई एम क्वाइट ग्रेटफुल
why not? They're all such beautiful girls and like उन्होंने सब मुझे इतना वॉर्म्थ और इतना प्यार दिया है सो आई ओनली वांट टू गिव लॉट्स ऑफ लव एंड वॉर्म्थ बैक मैं इतना मिस नहीं करती हूँ क्योंकि ये टाइम भी बहुत खूबसूरत है एंड आई हैविंग लॉट्स ऑफ फन और मेरे अंदर बचपना अभी भी है बहुत ज़्यादा मेरे ख्याल से आई थिंक कभी कभी वो यू नो द फैक्ट कि कुछ स्ट्रेस नहीं था और समर वेकेशंस मिलते थे वो मतलब थोड़ा सा मिस कर रही हूँ अभी जी आज मैं बैक इन टाइम जा रही हूँ अपने परफॉर्मेंस के साथ मैं अपने बचपन के डेज विजिट कर रही हूँ एंड आई एम गोइंग बैक टू स्कूल रियली हाउ ओल्ड इज शी 8 years old. Oh my God, that's amazing. And you let her watch the film. That's lovely. Love you. Thank you. You know, I take it very well, but I also feel very responsible because, like you said, they're children. They're very impressionable. So the way I conduct myself and the way and the things I say, I find it very important कि मैं कुछ गलत या कुछ गलत ना करूँ या गलत ना कहूँ. मैंने काफी गलतियाँ की हैं. मतलब जी के वीके को लेकर बट आई थिंक द ओवरऑल पर्सनैलिटी आई वुड ऑलवेज वॉन्ट टू पुट आउट अ वेरी पॉजिटिव हार्ड वर्किंग एंड प्लेजेंट पर्सनैलिटी सो द किड्स कुड यू नो काइंड ऑफ लर्न फ्रॉम दैट मुझे सीनियर बना दिया प्लीज आई नॉट अ सीनियर आई मीन या आई हैव ग्रेजुएटेड बट सीनियर ग्रेजुएशन से सीधा सीनियर नहीं बनते हाँ उनके या अम्मी आप अगर कहोगे तो हाँ सीनियर बट आई डोंट थिंक हमारे साथ ऐसा वाइब है दे आर नॉट वेरी मच यंगर देन मी मैं क्यों बताऊँ आप शाहरुख से पूछिए नहीं मैं नहीं बता सकती मैं बहुत बताऊंगी कलंक के बारे में कि 18 अप्रैल को रिलीज हो रही है अगले साल 2019 गली बॉय इज रिलीजिंग 14 फेब गली बॉय हैज बीन सिलेक्टेड एट बर्लिन फिल्म फेस्टिवल ये ब्रह्मास्त्र रिलीज हो रही है क्रिसमस को क्या साल होने वाला है अगले साल किस बात को स्वीकार करूं क्या सोशल मीडिया पे रिएक्ट किया अरे फ्यूचर तुम लोग फ्यूचर में क्यों जा रहे हो अभी प्रेजेंट में रहो यू नो मेक मोस्ट ऑफ द मोमेंट स्टे इन द मोमेंट फ्यूचर में कलंक ने ब्रह्मास्त्र नो ओके कैन आई से समथिंग गाइस दैट्स माय फेस जब मैं रेस्ट करती हूँ ना तो मेरा फेस ऐसा होता है दैट्स माय फेस माय रेस्टिंग फेस मैं बिल्कुल अपसेट नहीं थी आई एम वेरी हैप्पी एंड आई एम अ वेरी हैप्पी पर्सन बट दैट्स माय रेस्टिंग फेस सैडली मैं क्या लोग मुझे नानी बुलाते हैं इस वजह से कि आप हमेशा नानी लगती हूँ I always look frown, like I'm always frowning, but I wasn't upset at all. To be honest, like I don't want to talk about it, and I'm feeling shy. But I love my father, and anything he says is means obviously the world to me. But I don't want to talk about this right now. Yeah, but that's not making me feel shy. Okay, wishing all of you lovely, beautiful people a very, very happy new year. Kya karu? 2019, new year, new goals, new achievements. Main resolution zyada nahi banati hu, but I think mera new year resolution ye hoga. Haan, main meditation kar rahi hu, so I want to continue my meditation.
मैं कोशिश करना चाहूंगी कि मैं वो मतलब जारी रखूं. अब मैं जाऊं यहाँ पे बैठ के शेयर मतलब चाय कॉफी पी. आई कांट. अभी हो गया ना इतना, अभी रुको काफी टाइम है. बाय. बहुत ही गौरी नैनिका, गौरी नैनिका ब्यूटीफुल ब्रेड. सर कैसे हो? बिल्कुल ठीक हूँ सर. जी हम दोनों स्पंजबॉब स्क्वेयरपैंट्स देखते हैं. जी तो मुझे एक एक्सक्यूज मिलता है अहल के बहाने कार्टून देखने का. अगर अकेला देखूंगा तो लोग थोड़ा जज करेंगे, बट अहल के बहाने मैं भी कार्टून देख लेता हूँ. जी तो काफ़ी हम कार्टून देखते हैं साथ में. जब भी मेरा उसका टाइम होता है तो यूजली मदर स्ट्रिक्ट होती हैं और अर्पिता उसको एक कुछ आज देती हैं कार्टून देखने के लिए. मैं उसको हमेशा अलाउ करता हूँ. और स्पंजबॉब मेरा फेवरेट है. वो निकलोडियन के थोड़े इंटरनेशनल कार्टून्स भी देखता है, पॉ पैट्रोल भी देखता है. टुडे ही इज़ वेरी हैप्पी कि फाइनली मुझे निकलोडियन में आने का मौका मिला. जी जी व्हेन आई वाज स्मॉल मैं काफ़ी स्पोर्ट्स में काफ़ी था, मैं फुटबॉल खेलता था, बट कार्टून्स काफ़ी देखे हैं. बचपना देखिए कूट कूट के भरा पड़ा है, इसीलिए वो तारक मेहता का उल्टा चश्मा में बाहर निकल रहा है. और शायद इसीलिए बच्चों को ये जो शो है वो ज़्यादा पसंद आ रहा है, क्योंकि हम लोग भी सीन में काफ़ी कुछ बचपना करते हैं और उसी से थोड़ा सा ह्यूमर निकालने की कोशिश करते हैं. ऑफकोर्स बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जैसे हम कहते हैं कि भगवान बच्चे जो है भगवान का रूप होते हैं, तो उनमें तो इनोसेंस होते हैं और जो प्योरिटी उनमें वो हम में नहीं है, क्योंकि हम थोड़े से बड़े होने के बाद थोड़े से दाव पे जो सीख लेते हैं ज़िंदगी जीने की, तो थोड़ा सा हम लोग जो इनोसेंस है वो खो देते हैं. और शायद तारक मेहता का उल्टा चश्मा इसीलिए पॉपुलर है क्योंकि हर एक किरदार में कोई ना कोई एक इनोसेंस है और इसीलिए शायद बच्चे भी इसीलिए पसंद करते हैं. हाँ एक तो किड चॉइस अवार्ड है तो जेठालाल उनका प्रिय पात्र है ऐसा बताया गया है, तो नॉमिनेशन है और शायद सीरियल का भी नॉमिनेशन है, तो देखते हैं किसे मिलता है. आप बताइए किधर है, मैं भी जानना चाहता हूँ. नहीं वो तो प्रोड्यूसर का निर्णय है, मैं तो सिर्फ एक कलाकार हूँ, तो वो तो आसिफ भाई आपको बता सकते हैं. नहीं इच्छा तो यही है कि भाई वापस आए डेफिनेटली, पर उनकी भी एक पर्सनल लाइफ है तो उनको भी प्रायोरिटी देनी चाहिए हमें. वी शुड रिस्पेक्ट हर प्रायोरिटी. थैंक यू. Thank you.
चले। गुड इवनिंग या आई एम होस्टिंग द शो एंड आई एम रियली लुकिंग फॉरवर्ड टू द शो आई एम रियली एक्साइटेड इट्स निकेलोडियन्स किड्स चॉइस अवार्ड्स और मतलब किड्स में इस बार सोनू टीटू की बहुत ज़्यादा फैन फॉलोइंग आई है तो आई एम रियली हैप्पी आई एम रियली एक्साइटेड ये कपड़े जो उधार के कपड़े हैं उधार के कपड़े आजिम और प्रियंका के हैं मारो ना मेरे कपड़े ये उधार ही स्मोक क्रेडिट स्मोक क्रेडिट स्मोक क्रेडिट या मैंने भी वो फाउल नो आई डोंट कैन ही डजंट गेट इट बाय We are really looking forward to the show. And Priyanka. I'm performing also, so I'm really looking forward to it. They're calling us? Hi, I'm Sonakshi. I'm calling you. रिलीज होने वाली अगले साल इसका नाम है कलंक कलंक जी तो मैं वरुण धवन सोनाक्षी सिन्हा आलिया भट्ट और अजय रॉय कपूर भी है यहां पर कहीं पे अभी मंदिर है अनबिलीवेबल ऑलवेज आपको लग रहा है ऐसे हां सबको लग रहा है वरुण नहीं लग रहा ग्लैमर मैं ग्लैम नहीं हां स्मार्ट स्मार्टी स्मार्टी बैग नहीं मैं ऐसे टाइम पास कर रहा हूँ हम दोनों परफॉर्म कर रहे हैं एंड आई एम रियली एक्साइटेड क्योंकि ये मेरा फर्स्ट टाइम है किड्स चॉइस अवार्ड में एंड ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि सब बच्चे हो ऑडियंस में तो मुझे तो बड़ा मजा आने वाला है ना आजा आजा हेलो तो जैसे आप देख रही हैं सोनाक्षी की फैन फॉलोइंग काफी टून्स बहुत प्यार करते हैं आजा भाई आजा कभी सब भाई हाँ जी क्या चल रहा है स्कैम नहीं मैंने कहा इसको ऐसी बकवास ना करें मैंने क्या कहा
फौरन बात कुछ थी नहीं ना, एक है वो आपको पता चलेगा थोड़े वक्त के बाद, बट नो जेन्युइनली आई नॉट शीलिंग वेरी प्रीटी सो बड़ा मजा आता है रूमर स्टार्ट करने में एंड अफवाहें फैलाने में, तो डोंट लिसन. I'm 20 but I'm a better person than him, so I will not. I think it's बहुत special होता है बच्चों के साथ connect करना, perform करना, tunes के साथ करना, या power engine है, या जितने भी बहुत बड़े tunes हैं Nickelodeon के साथ. This is the second year I'm doing it, तो बहुत special है मेरे लिए. And you have a live crowd, बच्चे live होते उधर, वो लोग चिल्लाते रहते, चिल्लम चिल्ली होती है बच्चों से, तो बहुत मजा आता है live बच्चों के लिए perform करना. फिलहाल तो अभी नहीं है प्लान, फिलहाल तो अभी बस काम में ध्यान देने का प्लान है. शूट द क्लाइमैक्स ऑफ कलंक, तो बस उसी के जोन में हम लोग. आप कुछ बोलना चाहते हैं? आपको मौका नहीं मिल रहा है, खुश खुल के बोलिए. रोहित की बेटे नहीं है, बेटी है. किसमें? नहीं, आई थिंक आई हैव जस्ट हैड अ नीस. मेरे लिए बहुत स्पेशल होता है, एक्चुअली गुड क्वेश्चन, क्योंकि यहाँ बच्चों के लिए आए हम लोग, तो आई इवन यू हैव अ नेफ्यू. But it's the best feeling in the world. It's the best feeling in the world. जब भी आपके family में भी कोई baby आता है, it just changes everyone. And you realize कि मतलब बच्चे सच्ची में भगवान का एक gift होते हैं. Yes, happy New Year. Happy New Year, guys. Happy New Year, guys. Everyone. Okay, just want to wish everyone a Merry Christmas and a very happy New Year to all of you. Thank you, guys. Thank you, guys. अरे तुम लोग पीछे मत आ यार, तुम लोग यार मैम लोग कैमरा Our show is kind of a big hit amongst the kids.
with the older generations, I guess, everyone. I really don't know, but I guess a lot of the people do watch our show, of course, and I'm very happy to be part of this. They celebrate that, you know, beauty of the innocence of, you know, the kids and everything. So very happy to be part of this. आपके शो को आज यहाँ मतलब बेस्ट पीपल और अच्छा अवार्ड का शो वो भी दिया जा रहा है, इतने सालों से चलता आ रहा है जी जी जी. आई एम वेरी हैप्पी एंड वेरी ऑनर्ड एंड वेरी ब्लेस्ड कि शो को हमेशा ये अवार्ड्स मिलते हैं. एंड व्हाट इज दैट, आई एम हैप्पी टू बी हियर, आई एम हैप्पी टू हियर दैट. आपके शो के बारे में एक और सवाल पूछना है, लेकिन अभी जो सवाल पूछ रहा उसके बाद में आएगा. ओके, अभी वाला जो सवाल है वो ये सवाल है कि जो फिल्म आ रही है जी कैटरीना कैफ का नाम, आई थिंक आई एम वेरी ऑनर्ड कि कैटरीना कैफ को ये बबीता नाम दिया गया. सो आई थिंक नाउ आई विल बी मोर फेमस कि यू नो कैटरीना कैफ हैज द सेम नेम. सो यस, आई एम ऑनर्ड अबाउट इट. आई डोंट फील दैट ओ माय गॉड मेरा नाम लिया गया. नो, नेम इज बीइंग कॉमन. आई एम वेरी ऑनर्ड दैट कैटरीना कैफ हैज बीन गिवन दिस नेम. यस, कौन सी गाना? यस यस, ओ माय गॉड, शी इज स्टनिंग, शी इज स्टनिंग इन दैट. यस, वी हैव नो क्लू अबाउट दैट, आई एम सो सॉरी, डोंट नो अबाउट दैट. थैंक यू सो मच. ऑफ कोर्स वी वांटेड टू कम बैक, वी मिस हर एवरी डे, द शो इज इनकम्प्लीट विदाउट हर. सो आई रियली वांटेड टू कम बैक. थैंक यू, थैंक यू. कैसे भाई? अच्छा लग रहा है यहाँ पे आकर, हालांकि तबीयत थोड़ी सी ख़राब है, शूट और शोज़ के चलते थोड़ी आवाज़ बैठ गई है, कल बुखार था. बट किड्स चॉइस अवार्ड्स हैं, यू नो निकलोडियन एक ऐसा चैनल है जो बचपन में हम लोग बहुत देखते थे, बहुत इंजॉय करते थे. इसके बहुत सारे फंक्शन होते थे, बहुत सारे शोज होते थे. और अब आई थिंक दिस इज माई फर्स्ट टाइम अटेंडिंग द निकलोडियन किड्स चॉइस अवार्ड्स इन पर्सन. इसको मैं टीवी पे देखता आ रहा हूँ, तो काफ़ी एक्साइटेड हूँ अंदर जाने के लिए. और बहुत सारी परफॉर्मेंसेज हैं, बहुत सारे आइट्स हैं उनको देखने के लिए. थैंक यू. Bites first then. Hello. Hi again. यार बचपन में पावर रेंजर्स कूदते फिरते ज्यादा थे, आज खड़े हुए हैं तो मतलब ज्यादा सादी नहीं हो रही है. पूछिए. आदाब जी. नहीं, आई एम जस्ट हियर टू वॉच. मेरे ख्याल से बच्चे एक बहुत ही बड़ा हिस्सा है हमारे ऑडियंस का, और बच्चों के लिए कंटेंट बनाना हमारे लिए आई थिंक बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ना सिर्फ बच्चों को वो एंटरटेन करता है कंटेंट फिल्म में, टीवी शोज, लेकिन उन्हें सिखाती भी हैं, और वो हमारी आने वाली पीढ़ी हैं. ज़्यादा साल नहीं हुए जिससे पहले, मैं भी बच्चा ही था कुछ साल पहले, तो मैं समझ सकता हूँ कि कितना इन्फ्लुएंस होता है फिल्मों से, हमारे आइडल्स से. तो आई थिंक इट्स वंडरफुल दैट किड्स गेट टू चूज देयर फेवरेट्स, एंड आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर.
I don't think he made a joke. I think he was very seriously asking questions. But that's what he does. He puts everyone under the scanner. And that's the kind of show that is. No, nothing at all. I spoke to Karan about it. The episode will be out soon. So look out for that. Meera Kapoor is my sister-in-law. I think you mean Meera Nair. Yeah. I promise you she's not doing any films anytime soon. As a director especially. The question was what exactly? Ma'am, I'm actually not in the position. I can't take prerogative to make any announcements. When the time is here, I will definitely make an announcement from my side. But foremost, of course, the producers will take that forward. So I don't want to say anything that I can't take the prerogative. Bas? How am I supposed to take it? Agar aapki ye raaye hai, then I'm very happy that kids enjoy it. I mean, kids should enjoy singing and dancing. And dancing is something I've been doing since I was a toddler. I can't even remember when I started dancing. So, I'm very happy to be able to share that with adults and kids alike. Hopefully, I'll get an opportunity soon to entertain kids even more with my dancing and acting. So I'm looking forward to that.